सबको नमस्कार, आदाब, जय भीम, जोहार। मेरा नाम हरिराम मीणा है और मैं राजस्थान के अलवर जिले से हूँ, गांव पावटा, तहसील कठुआ, जिला अलवर। मेरी कुछ कविताएं हैं, कविताओं की शुरुआत करते हैं। पहली कविता का शीर्षक है, भोर हुई तो जागी है पहले। तो जागी है पहले, सबसे पहले कपड़े संवारती, एक नायिका है। भोर हुई तो जागी है पहले, सबसे पहले कपड़े संवारती, कलसा तमेंडी चली है भरने, छमछम करती दगड़ा बुहारती। टावरान को अनेक बार भोर में उठाती, टावरान को अनेक बार जागताई, उनको दूध पिलाती, करती इंतजाम कलेवा का, करती इंतजाम कलेवा का, दरिया भर भर थाली में डालती, देख लेती चारों ओर, नजर न आवे कोई, तब वो अपना घूंघट उतारती। रोटी सेकती जब चूल्हे पर, धुआं से आंखें आंसू को नापती। रोटी सेकती जब चूल्हे पर, धुआं से आंखें आंसू को नापती, सर्दी गर्मी बरसात में वह सुबह शाम पशु गोबर भी खाती। हाथों से हार नहीं मानती, पूरे दिन खेत में संभालती। दूसरी कविता है, आदिवासियों को लेकर मैंने कई कविताएं लिखी हैं और पहली जो कविता है वो टंडा मामा के ऊपर लिखी गई है, जो आदिवासियों में रॉबिन हुड के नाम से प्रसिद्ध हुए थे और अंग्रेजी शासन ने उनको पकड़ लिया था बाद में। के बारे में सुनिए। अंग्रेजी शासन की नजर में वह बागी और डाकू था। अंग्रेजी शासन की नजर में वह बागी और डाकू था, लेकिन सरकारी खजाना और चाटुकारों को लूट कर बांट देता था। शोषित आदिवासियों में वह सभा किया करता, सहस्त्रसों गांवों में वह सभा किया करता, 1700 गांव में भाई उसे पशु पक्षियों की भी वाकिफ था। वह जंगल की हर जड़ी बूटियों से और पेड़ पौधों से, छापा मार युद्ध का खिलाड़ी, धनुर्विद्या का शिकारी, दावा फालिया था हथियार उसका, करता था दुश्मन पर वार, महुआ के फूलों से तहक उठा था सारा जंगल। उठी क्रांति की ज्वाला, फैल गई थी फिजा में, अखंड ज्योति जला दी उसने आदिवासियों के मन में। धोखे से पकड़ा दिया था उसे जयचंदों ने, धोखे से पकड़ा दिया था उसे जयचंदों ने, फांसी हुई थी उस वीर नायक को, आज भी खंडवा रेल मार्ग पर पाताल पानी के में रुकती है ट्रेन उसे सलामी देने के लिए। आदिवासियों का रॉबिन हुड है टंट्या मामा। दूसरी है, भटक रहे वनवासी, ये खेल नहीं आसान देख लो भारतवासी, ये खेल नहीं आसान देख लो भारतवासी, भड़वे माल खा रहे भटक रहे वनवासी, चरा के चक्कर देके टक्कर आए हैं दमनासी, खेत खेत पहाड़ और जंगल के ये हैं सर्वनाशी, इनको दिखत खेत खलिहान, इनको दिखत खेत खलिहान, कहां वहां रोपत कारोबार, करते रहते दो के चार, किसान की सूरत देखना चाहत, जमीन हड़पने का नुक्शा बतावत, बाल की खाल निकालने के खातिर समुन्द्र तक भी गोता लगावत, पहाड़ खोद कर कण कण बेचत, मानुष जंगल और जानवर सबको, तो सबकी तो ये नस्ल मिटावत, तेरत रहत मानुष के खातिर, धरती पाताल और गगन सबको एकदम मिलावत, ये खेल नहीं आसान देख लो भारतवासी। अगली कविता है, कितने बदल गए वनवासी, जंगल खेत खदानों को देकर साथ देते रिश्वत लेकर, जंगल खेत खदानों को देकर साथ देते रिश्वत लेकर, अपना घर भर कर इतराते, अपनों को ही ठोकर लगाते,
काम छोड़कर धाये शहर, पढ़ाई लिखाई ने घोला जहर। काम छोड़कर धाये शहर, पढ़ाई लिखाई ने घोला जहर। अमानुषी व्यवहार और व्यापार, छीना झपटी निराधार। बोली भाषण और कसमें, भूल गए हैं सारी रस्में। शादी विवाह में युवा की जीत, बिछुड़ गए हैं सारे मीत। परिवार समाज में विष घोले, वोट बैंक को ज्यादा तोले। घर द्वार को महल बनावे, आपस में खूब लड़ावे। चलते कुटिल चाल पर चाल, होते रहते मालामाल। कितने बदल गए वनवासी, राजनीत पड़े वनवासी। मानगढ़ की शहादत के गुरु कविता का शीर्षक है, इसमें सुनिए। बागड़ प्रदेश के बांसवाड़ा में गोविंद गुरु के सानिध्य में, बागड़ प्रदेश के बांसवाड़ा में गोविंद गुरु के सानिध्य में पाई थी तरक्की भीलों ने। उनके अथक प्रयास से छोड़ दी थी सारी बेतुकी और बर्बादी की आदतें। शराब, जुआ, चोरी, मवेशी, खाना, गांव गांव पैदल चल कर, और देते फैसला न्याय का, जिससे विश्वास पैदा हो गया था भीलों में। घर घर जाकर समझाते असामाजिक तत्वों को भी, घर घर समझाते असामाजिक तत्वों को भी, ईमानदारी से मेहनत करने के लिए करते प्रेरित सभी। बच्चों की शिक्षा का कर चुके थे आह्वान, वे फूटी कौड़ी नहीं सुहाते थे रजवाड़ों और व्यापारियों को, क्योंकि उसने जागृत कर दिया था भीलों में। एकता के साथ अधिकार और न्याय के लिए लड़ पड़े थे भील। एकता के साथ अधिकार और न्याय के लिए लड़ पड़े थे भील, छक्के छूट गए थे अंग्रेजों। मानगढ़ की पहाड़ी पर कर दिया था ऐलान स्वतंत्रता का, मानगढ़ की पहाड़ी पर कर दिया था ऐलान स्वतंत्रता का, और डर गए थे रजवाड़े भी। 1,500 से ज्यादा हुई थी शहादतें, लेकिन हटे नहीं भील। 1,500 से ज्यादा हुई थी शहादतें, लेकिन हटे नहीं भील, डटे रहे उनका। यह जलियांवाला बाग से 6 वर्ष पहले की बड़ी घटना थी। यह जलियांवाला बाग से 6 वर्ष पहले की बड़ी घटना थी, लेकिन रजवाड़ों के चाटुकारों की पोथी में एक लाइन तक नहीं मिली थी। लेकिन रजवाड़ों की के चाटुकारों की पोथी में एक लाइन तक नहीं मिलती, अन्यथा भरी पड़ी है पोथियां रजवाड़ों की झूठी प्रशंसा। जो मणिपुर की घटना हुई है उसको लेकर के मैंने एक छोटी सी कविता लिखी है, उसका शीर्ष है जंगल की घाटी में। और इसको मैंने मणिपुर का वर्तमान सुनाने की कोशिश की, जो घटना हुई है। मणिपुर की घाटी में, जंगल की घाटी में, मणिपुर की माटी में, जंगल की घाटी में, मणिपुर की माटी में, देख मही पर मचो हाहाकार है, मार काट की ऐसी रीत मिट गई सारी। जंगल की घाटी में, मणिपुर की माटी में, देख मही पर मचो ऐसो हाहाकार है, मार काट की ऐसी रीत मिट गई सारी प्रीत। देखियो देखो कितनी बेबस सरकार है। दूरियां भी मिट गई, शर्म से झुक गई, भारत भूमि भी हुई शर्मसार है। भीड़ जब जुट गई, अस्मतें लूट गई, निर्वस्त्र नारी को घुमाया आर पार। भीड़ जब जुट गई, अस्मतें लूट गई, निर्वस्त्र नारी को घुमाया आर पार है। नोच नोच बदन से, कड़वे कड़वे जतन से। नोच नोच बदन, नोच नोच बदन से, कड़वे कड़वे जतन से, घायल हुई जब शेर दिनदार है। लाशें भी बिछ गई, संसद भी रुक गई। लाशें भी बिछ गई, संसद भी रुक गई, लेकिन टस मस हुई सरकार है। राजनीति अट गई, सांसें भी अटक गई, सांसें भी अटक गई। सोशल मीडिया पर भी चित्रकार है, जंगल की घाटी में, मणिपुर की माटी में, देख मही पर मचो ऐसो हाहाकार। बेटी की पढ़ाई। भारत की
भारत भूमि की बात ही निराली है। कविता का शीर्षक है, इसकी सुनिए। भारत भूमि की बात ही निराली है, हर जवान की चाल मत वाली है। भारत की भूमि की बात ही निराली है, हर जवान की चाल मत वाली है। सीना तान कर चलते जोश में, दुश्मनों की मानो सामत आने वाली है। भारत भूमि की बात निराली है, हर जवान की चाल मस्तानी है, मत वाली है। सीना तान कर चलते जोश में, दुश्मनों की मारो सामत आने वाली है। देश सीमा पर लड़ते रण बांकुरे, देश सीमा पर लड़ते रण बांकुरे, पर उनका घर पूरा खाली खाली है। माँ ब्लाइंड और बाप को लगवा, माँ ब्लाइंड और बाप को लगवा, बेटा बेटी की पढ़ाई ढीली ढाली है। घर वाली को देखते गंदी नजरों से, ये तो पूरी भीड़ ही मवाली है। पूरी जवानी का आया उत्सर्ग करके, पूरी जवानी का आया उत्सर्ग करके, गांव के लिए वह एक अदना सा माली है। आंधी धूप में वह नहीं रुकता, खेत को समेट कर कर देवा खाली है। पूरी जवानी का आया उत्सर्ग करके, गांव के लिए वह अदना सा माली है। आंधी धूप में वह नहीं रुकता, खेत को समेट कर करते वो खाली है। दांव पेच से भी अनजान वह, दांव पेच से भी अनजान वह, जाहिलों से उसने दुश्मन भी पाली है। बेईमान चालाकी से दूर भी रहता, बेईमान चालाकी से दूर भी रहता, इसलिए उसका घर बदहाली है। सपने में भी करता परेड वह, लगती उसकी बात अब सबको गाली है। भारत भूमि की बात ही निराली है। अगली कविता का शीर्षक है भारत की भूमि पर। भारत की भूमि पर एक शेर दिल इंसान हुआ, मऊ क्षेत्र में पैदा होकर दर दर की ठोकर खाई थी। भारत की भूमि पर एक शेर दिल इंसान हुआ, मऊ क्षेत्र में पैदा होकर दर दर की ठोकर खाई थी। गांव पाठशाला में छुआ छूती पाई थी। मार पीट अपमान उपेक्षा, मार पीट अपमान उपेक्षा, सबको गले लगाया था, प्रण कर लिया था उस बंदे ने जन अंधकार मिटाने का। जमकर की पढ़ाई उसने विदेश में परचम लहराया था, जमकर की पढ़ाई उसने विदेश में परचम लहराया था, लेकिन पग पग पर उसे अपनों ही ने ही सताया था। देश के सारे लोगों को बहस में उसने छकाया था, दलित पिछड़े आदिवासी सबको अधिकार दिलाया था। वर्ण व्यवस्था की भूमि पर एक नया इतिहास रचाया था, भारत जन्म मन से आगे बढ़े इसलिए संविधान बनाया था। भारत की भूमि पर एक शेर दिल इंसान हुआ, बहु क्षेत्र में पैदा होकर दर दर की ठोकर खाई। अगली कविता का शीर्षक बाबा साहब भीमराव का आह्वान। उदय हुआ भास्कर नभ में तलाश कर, उदय हुआ भास्कर नभ में तलाश कर, लहर आई क्रांति की भारत महान में, फिजा ने पंख पसारे, अल्फाजों ने किए इशारे, अधिकार जताने की खुशी है जहान में। उदय हुआ भास्कर नव में तलाश कर, भारत लहर आई क्रांति की भारत महान में, फिजा ने पंख पसारे, अल्फाजों ने किए इशारे, अधिकार जताने की खुशी है जहान में। नहीं रही अभिलाषा पढ़ने की जिज्ञासा, नहीं रही अभिलाषा पढ़ने की जिज्ञासा, शिक्षित संगठित होकर रहो मकान में। नहीं रही अभिलाषा पढ़ने की जिज्ञासा, शिक्षित संगठित होकर रहो मकान में, मेहनत करके आगे बढ़ो, कमजोर को सहारा बनाओ, मेहनत करके आगे बढ़ो, कमजोर को सहारा लगाओ, बाबा साहब भीमराव के आह्वान में। तर्क और विज्ञान शिक्षा से बढ़ेगा मान, तर्क और विज्ञान शिक्षा से बढ़ेगा मान,
जान न्योछावर करो, नारी के सम्मान में छुआछूत जाति धर्म बंद करो कुकर्म, छुआछूत जाति धर्म बंद करो कुकर्म, पूरा जोर लगाओ किसान में, उदय हुआ भास्कर नभ में तलाश कर, लहर आई क्रांति की भारत मां। इस अगली कविता का शीर्षक है क्या असली भारत रोड के उस पार है, क्या असली भारत रोड के उस पार है। गलियां मैंने देखी तंग रोटी की है अभी भी जंग, गलियां मैंने देखी तंग रोटी की है अभी भी जंग, भिखारियों को देखा लंबी कतार है। गलियां मैंने देखी तंग रोटी की अभी भी जंग, भिखारियों को देखो लंबी कतार है, देखो तुम उदयभान विश्व में बढ़ाता मान, देखो तुम उदयभान विश्व में बढ़ाता मान, क्या झुकी बस्तियों की अलग सरकार। एक शहर में तीन काम झुग्गी बस्ती खास आम, एक शहर में तीन काम झुग्गी बस्ती खास आम, क्या असली भारत रोड के उस पार है। पुलिस थाना और कचहरी सबकी नजरें जो ठहरी, पुलिस थाना और कचहरी सबकी नजरें जो ठहरी, क्या दंड और न्याय का अलग दरबार है। जब से बना संविधान इसमें डाली लोगों ने जान, जब से बना संविधान इसमें डाली लोगों ने जान, क्या शूद्र बैठा कुर्सी पर तो अलग सरकार है। बढ़ते अपराध काली काली होती रात, क्या आतताई जीवन भी अलग रसदार है। गलियां मैंने देखी रोटी की है अभी भी जंग, भिखारियों की देखो लंबी कतार है। अगली कविता का शीर्षक है बना गए भारत का संविधान, हुए भीम महान बना गए भारत का संविधान, अवतरित हुए भीम महान बना गए भारत का संविधान, सदियों से जन बेगारी करते, सदियों से जन बेगारी करते, पूरा जीवन कटकट मरते, सदियों से जन बेगारी करते, पूरा जीवन कटकट मरते, फिर भी उसके मालिक ने दिए नहीं परिधान, फिर भी उसके मालिक ने दिए नहीं परिधान, बना गए भारत का संविधान। कितनी पीढ़ियां खपकर चली गई हैं इस वस्था पर, कितनी पीढ़ियां खपकर चली गई हैं इस वस्था पर, कर्ज उनका चुक नहीं पाया मिला नहीं कभी चैन। कितनी ही पीढ़ियां खप कर चली गई हैं इस वस्था पर, कर्ज उन पाया मिला नहीं सुख चैन, बना गए भारत का संविधान। तरसता पाया वेशभूषा पहन नहीं पाया, भोजन को तरसता पाया वेशभूषा पहन नहीं पाया, बेगारी में पुश्तें मिट गई, बेगारी में पुश्तें मिट गई, रहा हमेशा बेचैन, बना गए भारत का संविधान। अपमान उपेक्षा पाई एडी चोटी पसीना जाई, अपमान उपेक्षा पाई एडी चोटी पसीना जाई, रहा हमेशा मौन, बना गए भारत का संविधान। अबला ने भी क्या दुख झेले आते रहे आपत के मेले, अबला ने भी क्या दुख झेले आपत रहे आते रहे आपत के मेले, गिले सिकवे रहे जीवन भर, गिले सिकवे रहे जीवन भर, पत्थर के ये बैन, बना गए भारत का संविधान। छुआछूत और भेदभाव था बराबरी का अभाव था, उसके जीवन में हमेशा काली रहती रैन, बना गए भारत का संविधान। दो कविताएं श्रृंगार रस की सुनाऊंगा। कविता का शीर्षक है हल्की सी देख झलक, हल्की सी देख झलक उठी झुकी पलक, हल्की सी देख झलक उठी है झुकी झुकी पलक, छा गए काले काले जलक गगन में, झलक उठी है झुकी पलक, छा गए काले काले जलक गगन में, नीत मिलन की खुशी छाई है आनंद पर, नीत मिलन की खुशी छाई है आनंद पर, तड़प उसकी आई है बदन में, आंखें नीचे बार बार हया है तार तार,
आंखें नीचे बार बार भया है तार तार, तब सर माई है देख कर भवन में, चलो है समीर होकर अधीर, छूने से धड़कन बड़ी है शासन में, मिले हैं संग चित्त में उमंग, सारी दुनिया मिट गई है क्षण में, लेकर आगोश में आनंद के जोश में, लेकर आगोश में आनंद के जोश में, भीच दिए अंग रति मद होश में, कह हरि राम सुन होकर निढाल तुम, बिछान पर लेती हो प्रेम संग हिलोर में, द्रगन को कर बंद, द्रगन को कर बंद, मुस्कान मंद मंद, बारिश ने लगाई झड़ी अनुराग कोश में। एक कविता और है, उसका शीर्षक है आनंद की मुस्कान। आनंद की मुस्कान लेती है ज्यादा प्राण, आनंद की मुस्कान लेती है ज्यादा प्राण, हंसी से चलती जाए मगन में, आनंद की मुस्कान लेती है प्राण, हंसी से चलती जाए मगन में, करती है बातचीत देती है मीठी प्रीत, प्रेम अस्क अब छाए द्रगन में, ढूंढती बहाने मिलन के तराने, करती शिकायत जाए सखिन में, कहे मैं तारी से भोजाई बेचारी से, नाम देती फिरे सरे हार सरे आम आंगन में, मिल जाए उसका मीत प्रेम की हो ऐसी जीत, पल में चली जाए पिया भवन में, मिलन को ऐसो संग भिड़ गया अंग अंग, ऐसो संग भिड़ गया अंग, क्रिया में टूटी है वसन में, आ गया प्रेम रस बंद है नस नस, आ गया प्रेम रस बंद है नस नस, हुई हल चल अब माँ के गर्भ, कर लिए पूरे मास किलकारी की ऐसी आस, कर लिए पूरे मास किलकारी की ऐसी आस, सिर झुकाती फिरे इष्ट के सदन में, आनंद की मुस्कान लेती है ज्यादा प्राण, हंसी से चलती जाए। एक और कविता है, उसका शीर्षक है अनुराग। चौड़ा भाल हृदय विशाल, सस उजियारी सरमाए बिचारी, चौड़ा भाल हृदय विशाल, सस उजियारी सरमाए बिचारी, रव प्रकाश होकर उदास, शरद मास मंद करता उजास, चौड़ा भाल हृदय विशाल, सस उजियारी सरमाए बिचारी, रव प्रकाश होकर उदास, शरद मास मंद करता उजास, बहता शीतल मंद अनिल, निकलती हल्की सी आता पुर, फैलाए लंबे चिकुर बिन ठिठुरन मस्त स्नान, मन से निरंतर गान, तन से सुगंध साबुन से तेलिए गंध, तन से सुगंध साबुन से तेलिए गंध, ढके बदन से झांकते अंग, विस्मित होकर रुके चल, ढके बदन से झांकते अंग, विस्मित होकर रुके चंद्र, अटकी निगाहों पर गहरी सांस, अटकी निगाहों पर गहरी सांस, हो गया अंकुरित कोई अनुराग, गाते एकांत में भाग, तरसते करने को दीदार, ढूंढते अपना वो किरदार। इस तरह की कविताएं थी, और भी बहुत सारी कविताएं हैं, आगे फिर मौका मिलेगा। जन सरोकार मंच टॉक का मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ कि मुझे इस कार्यक्रम में आमंत्रित किया और मुझे अपना कविता पाठ करने का अवसर दिया। हार्दिक धन्यवाद।